तो गाइस यार पिछली वीडियोस के अंदर बहुत ज्यादा कमेंट आए कि भाई आप क्या करो, आपकी जो बाइक है उसे रोड रोलर के नीचे दो और उसकी चट्टी बना दो। तो आपको ही बताएगी आगे वीडियो के अंदर क्या होने वाला है। लेकिन गाइस उससे पहले एक कमाल का सीक्रेट मैं आपको बताता हूँ। जी हाँ, वो सीक्रेट ये है कि YouTube पर सब्सक्राइब करने के पैसे नहीं लगते हैं, वो बिल्कुल फ्री है। या गाइस पता नहीं है क्या आपको, तो कर दो ना यार सब्सक्राइब, क्यों इतने कंजूस बने बैठे हो। तो गाइस यार ये है हमारा रोड रोलर और ये है हमारी प्यारी स्कूटी। ये गाड़ी और रोड रोलर सीधा ही तमाम करते हैं काम को, ठीक है।